नमस्कार। अगर आपकी इम्यूनिटी बहुत वीक हो चुकी है तो डाबर की तुलसी ड्रॉप्स का आप सेवन कर सकते हैं। थोड़े से गर्म पानी या फिर आप उसको चाय में भी 5 से 10 ड्रॉप्स डाल के आप डाबर की जो तुलसी ड्रॉप्स है उनका सेवन कर सकते हैं। ये आपकी इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करेगी और कोई बॉडी में वायरस इन्फेक्शन किसी भी प्रकार का है उसको भी ये दूर करते हैं। बेसिकली तुलसी ड्रॉप्स का सेवन करिए।